Shamshad, Director Principal Jawaha High School Junior College, feels proud on this moment. I know Master Malik is a student of Jawahar High School since nursery, and I've seen him always concentrating in the subject as well as in the game. Recently, as you know, that he has won out of 28 fighters who are present there from the India, who are representing India. He has placed first and got gold medal in Japan. So that's a very great moment for us, for all of us, and for our school and management. His father, Mr. Hyder, is continuously behind him, working hard and giving exposure for his son. And to my knowledge, I go back for a few moments, like he, Malik, lost his mother, great pressure on his shoulders and on his brain. And despite of this tragedy in the house, he brought gold medal and earned name and fame for Yakutpura. So I hope that, inshallah, in the coming years, he desires to go to South Korea and different places. And I wish him and congratulate him on this occasion, that it's a very great moment, and may his mother's soul rest in peace. And I hope that the tragedy which he has, he will definitely come up to the India level, as he has achieved the gold medal right now. He may be winning the Olympic medal also. My prayers, my support, and the support from the management and the people of Yakutpura will always be with him. Ali Janab, Malana, Sayyid Ahmed Pasha Qadri Sahab, MLA Yakutpura, Yasser Arfat Sahab, youth icon, Yakutpura in charge, Meer Bajirli Khan Sahab, Corporator Ren Bazaar, Murtaza Sahab, Corporator Chori Nadiari Beg, has come from the AIM party and appreciated him for the excellence which he achieved as a gold medal in Japan. It's a very proud moment, I should say that, and he will definitely excel in the coming games which will be conducted in Korea and the different places. And I know that as far as Master Malik is concerned, that he has got a great potential in him, and he will rise to the highest peak. And also pray for him that in future, any discrepancies and also any support will definitely from the school and his the management and from myself. मोहम्मद खालिद फजा है, मैं मलिक का कोच हूँ। अलहमदिल्ला जापान में जो हमारे हाकुआकाई कराटे वर्ल्ड चैम्पियनशिप 2019 थी, वहाँ पर 12 से 15 कंट्रीज पार्टिसिपेट करे थे, और अपने इंडिया से अलग अलग स्टेट से टोटल 28 फाइटर्स पार्टिसिपेट हुए थे जो इंडिया को रिप्रेजेंट करे थे। और अलहमदिल्ला इंडिया से सिर्फ एक ही मेडल आया, वो भी गोल्ड मेडल, और वो भी एमए मलिक ने हासिल किया है। अलहमदिल्ला अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। यहाँ पर हमारे जो ओल्ड सिटी से तेलंगाना स्टेट से याहूते से जो अपना एक लड़का जो वहाँ से वर्ल्ड चैम्पियनशिप से गोल्ड मेडल मार के आए, इसके लिए हमारे लिए बहुत फख्र की बात है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं सबका शुक्रगुजार हूँ जो हमारे सपोर्ट करे हैं, हमारे आईएफ सर जो मलिक के प्रिंसिपल है जवाहर हाई स्कूल के, और मलिक के फादर जो हाजर साहब जो हमेशा मलिक को बहुत सपोर्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी भी बहुत कोशिश है जो आज मलिक यहाँ पर ये स्टेज पर है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मलिक के लिए बहुत मेहनत करें, और मलिक भी बहुत हार्ड वर्क करे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए हम लोग बहुत बहुत हार्ड वर्क करे हैं, बहुत ही मेहनत करे हैं। रात में 4 बजे 3 बजे से अल्हम्दुलिल्लाह जैसा भी टाइम मिल रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह दिन में 2-2 3-3 मतलब प्रैक्टिस करें, और अल्हम्दुलिल्लाह मलिक ने भी हार नहीं मारी। इंशाल्लाह बहुत बड़ी बात, अल्हम्दुलिल्लाह मलिक ने गोल्ड मेडल मारा है। जापान से था, सेकेंड राउंड जो सो चाइना से था, और थर्ड राउंड जो उसमें कौन से कंट्रीज हिस्सा लिए थे? 15 कंट्रीज से सर, उसमें कोरिया, जापान, कोरिया और चाइना, हांगकांग, मलेशिया, श्रीलंका, तकरीबन कंट्रीज पार्टिसिपेट हुए थे। इंडिया की तरफ से जो इंडिया को रिप्रेजेंट करे थे, इंडिया से 28 फाइटर्स गए थे, 28 फाइटर्स में से अंदर एक ही फाइटर जीता है, और वो भी एमए मलिक, और गोल्ड मेडल लेके आए इंडिया के लिए। मेरा नाम एमए मलिक है,
और मैं जौहर स्कूल का स्टूडेंट हूँ। उधर देखो, मैं जौहर स्कूल का स्टूडेंट और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद कादर है और मेरे दादा का नाम मोहम्मद रसूल हुसैन है, मेरे सर अजीत शाह और ये मेरे कराटे के मास्टर वालिद साहब। मैं जापान में वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए गया था और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। इसमें मेरे वालिद की, मेरे दादा की, मेरे प्रिंसिपल सर की, मेरे मास्टर की, इसमें मेरे फ्रेंड्स, मेरी फैमिली, उसका बहुत सपोर्ट हुआ है। और मेरा जब भी मैं टूर्नामेंट को कोई जाता था तो मुझे पूरे बोलते थे आप मेडल मार के आओ, हम आपके लिए बहुत कुछ करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह वो सब करे, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, खासतौर पे मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, मेरे प्रिंसिपल सर, मेरे मास्टर। सबसे टफ आपका कंपटीशन किसके साथ था, कौन से कंट्री वाले? जापान जी। कितनी देर रही फाइट आपकी? मेरी फाइट 3 मिनट 40 सेकेंड। हाँ भाई, सबसे पहले मैं आप सबका, मीडिया वालों का और बच्चे के स्कूल के जो फ्रेंड्स है, उसके मामा भाया लोगों का और फिर हमारे तेलंगाना की जो हैदराबाद की पुलिस है सौसन की, उनका शुक्रिया। फिर इसके अंदर मास्टर खालिद खाजा का, उनके अयूब सर का, अच्छा राजे साहब का, यासर अफाज सर का और हमारे हमारे फिरोज भाई का, हमारे जितने भी हमारे जाने पहचाने हम अच्छा कॉपरेट करें। लेकिन मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरा बेटा जापान से गोल्ड मेडल मार के लाया, शेर दक्कन, शेर तेलंगाना कह सकते हैं आप उसको। अब इसमें गवर्नमेंट हमको क्या सपोर्ट करती है आगे हमारे को देखना है, लेकिन इन्हें तो जाके इंटरनेशनल लेवल पे वर्ल्ड चैम्पियनशिप में जो है ना गोल्ड मेडल जीत के आया, ठीक है। और क्या इससे मैं ज़्यादा करूँ, आगे इनका बहुत और बड़ा फ्यूचर है, कोरिया जाने का इनको और बहुत जगह जाने का है, कनाडा जाने का है और बहुत जगह जाने का ऑफर्स आ रहे हैं। तो तेलंगाना से गुजारिश करूँगा, खास तौर पर मेरे MIM के लोगों से गुजारिश करूँगा कि खाली जरा एक कॉल भी मिनिस्टर को मारे तो हमारा काम बन जाएगा। स्कूल से जौहर हाई स्कूल से है और जौहर हाई स्कूल से इनके अकेडमी, खालिद खाजे की अकेडमी से तालीम हासिल करें कराटों में जो है ना, बस ज़्यादा करो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह का, अल्लाह ने मेरे बेटे को गोल्ड मेडल जिताया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। प्रिंसिपल अयूब सर के साथ आप लोग स्पोर्ट्स मिनिस्टर के पास बच्चे को मिलाने ले जाएंगे क्या? जरूर अयूब सर के साथ जाएंगे आप लोग।